अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। मौसम के अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए आज बहुत ही मुफीद और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपके बहुत काम आएगी यकीनन। जैसे ही मौसम चेंज होता है तो आप सबको पता है फ्लू, खांसी, ज़ुकाम ये सारे मसले आ जाते हैं जी हम सबके घरों में। तो आज खांसी के इलाज के लिए हम बनाने जा रहे हैं बेहतरीन सा घरेलू टोटका जो कि बहुत मुफीद है। इसके लिए हम लेंगे जी 1 चम्मच देसी घी, 4 से 6 चीनी के चम्मच, और घी देसी होना लाजमी है। इसी से आपको रिलीफ मिलेगा, ठीक है। इससे आपके गले को भी सुकून मिलेगा, खांसी को भी, और आपको बेहतरी काफ़ी महसूस होगी। जनाब घी को हम कर लेंगे गरम और इसमें शामिल करेंगे हम अपनी चीनी, जो कि हमने लिए हैं 5 बड़े चम्मच खाने वाले और 1 चम्मच देसी घी का। अगर आपने क्वांटिटी ज़्यादा बनानी है तो आप 2 चम्मच घी के डाल लें और 10 चम्मच चीनी के शामिल कर लें। इस तरह से आपकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी। बिल्कुल हल्की आंच पे आप इसको हिलाते जाएं, और हमारा मकसद ये है कि हमने चीनी को मेल्ट करना है, लेकिन बहुत हल्की आंच पे। अगर हम तेज़ आंच पे करेंगे तो चीनी हमारी जाएगी जी जल, और जो हमने इससे फ़ायदा लेना है वो हमें नहीं मिलेगा। और एहतियात ये करनी है कि आपने चीनी को मुसलसल हिलाना है। अगर आप हिलाएंगे नहीं तो चीनी गड़बड़ कर देगी, आपकी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। जनाब हल्की आंच पे चीनी हिलाते जाएंगे, वेट करेंगे कि चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाए। देखें हल्की हल्की नीचे वाली लेयर अभी मेल्ट होना शुरू हुई है। जनाब थोड़ा सा सब्र रखेंगे और स्लो स्लो आंच पे हम इसको हिलाते जाएंगे। देखें चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है। यकीन जाने बहुत रिलीफ मिलता है इससे, खांसी से। आप इसको अब खुद भी यूज़ करें, बच्चों को भी करवाएं, अगर आपके घर में बुज़ुर्ग हैं उनको भी दे सकते हैं। जनाब बिल्कुल कोई इसमें एज की रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लें जी चीनी हमारी होना शुरू हो गई है मेल्ट, और जब इसमें कलर आना शुरू हो आपने इसको मुसलसल हिलाना है, एकदम से इसका कलर डार्क ना हो जाए। और आग का आपने ख़ास ख्याल रखना है, बिल्कुल हल्की हल्की आग होनी चाहिए, ठीक है जी। लें जी चीनी हो गई हमारी ऑलमोस्ट डन, और इसको हम चूल्हा कर देंगे बंद, और इस पे ही हम इसे थोड़ा सा और मिक्स करेंगे ताकि अगर कोई एक आधा दाना चीनी का बाकी है तो वो भी अच्छी तरह से इसी टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाएगा। लें जी चीनी मेल्ट करने के बाद हमारी चीनी का कलर आ जाएगा बड़ा बेहतरीन, ये वाला। देखें आपकी चीनी का भी यही कलर आना चाहिए। अगर आप इसे तेज़ आंच पे करेंगे तो फिर कलर बहुत डार्क आएगा, जो कि फिर हमारे काम का नहीं रहेगा, ठीक है जी। लें जी अब ये गर्मा गर्म चीनी, मेल्ट वाली चीनी को हम एक पतली वाली प्लेट में निकाल लेंगे। चाहे स्टील की प्लेट हो, प्लास्टिक की हो, बिल्कुल आपने टेंशन नहीं लेनी स्टील वाली में, बल्कि ज़्यादा आसानी से ये टूट जाएगी। मेरी चीनी ज़रा ठंडी हो गई थी, मुझे देर हुई डालने के लिए। प्लेट की सेटलमेंट करते हुए आपने प्लेट पहले से निकाल कर पास रख लेनी है ताकि आप गरम गरम चीनी उसमें उंडेल दें। लें जी प्लेट जब आपकी हो जाए ठंडी, आधे घंटे में 20 मिनट में हो जाएगी, तो इसको आप स्लैब पे करें टैप टैप, या किसी नाइफ़ की बैग से या चम्मच की बैग से आप इसको हल्का हल्का सा नॉक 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 करें तो जनाब ये टूट जाएगी। तो आपको जल्दी तो आप इसको 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में लगा दें, फ़ौरन से ठंडी हो जाएगी। और आप इसको यूँ पीसीस में तोड़कर यूज़ करें, खुद भी खाएं, बच्चों को दें। अगर बच्चों को देने हैं तो पीसीस थोड़े और छोटे तोड़ लें आप, ताकि वो एक तो कम क्वांटिटी उनके पास जाए, दूसरा उनको खाने में आसानी होगी। जनाब बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। आज इस्तेमाल करने का तरीका ये है जी कि जब भी आपको खांसी है आप छोटा सा पीस लें, उसे मुंह में रखें, और उसे आपने चबा कर नहीं खाना, तोड़ के फ़ौरन से नहीं खा जाना, बल्कि आप मुंह में रखें और उसे चूस चूस कर आप खाएं। आपकी खांसी को बहुत फ़र्क आएगा। फ़ायदा हो तो दोस्तों और घर फैमिली मेम्बर से शेयर कीजिएगा, क्योंकि अच्छी बात शेयर करना सदका जारिया है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।